الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أصول التفسير سے متعلق یہ ساتویں نشست ہے. اس نشست میں تفسیر سے متعلق وہ علماء جنہوں نے اس کا خاص اہتمام کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے جن کو خاص علم عطا فرمایا ہے تفسیر کا، صحابہ میں سے رضی اللہ عنہم اجمعین، تین کا ہم آپ کے سامنے ذکر کریں گے. پھر اس کے بعد تابعین میں سے مشہور تین تابعین کا ذکر بھی کیا جائے گا. صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین، یوں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے تفسیر براہ راست سنتے تھے، ان میں سے اللہ تعالیٰ نے بعضوں کو بہت زیادہ علم عطا فرمایا. صدیق اکبر تو ہیں ہی، عمر بن خطاب، عثمان بن عفان، خلفائے اربعہ، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اجمعین، لیکن روایات کا انہی زیادہ مواقع نہیں مل سکے، اور خلافت کا جو بارِ گراں ان پہ تھا اس کی بنسبت انہی اس طرح کے مواقع نہیں مل سکے. اور دوسری بات یہ تھی کہ صحابہ بکثرت موجود تھے جو اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم دروس میں، خطبات میں، عیدین کے موقع پر، دیگر عبادتوں کے ضمن میں، اور پھر سفر و حضر میں کافی باتیں سنا کرتے تھے، تو تفسیر سے متعلق جانکاری رکھنے والے بڑی تعداد میں اس وقت موجود تھے. لیکن بعد میں جب تفسیر سے متعلق خاص اہتمام کیا گیا اور کچھ صحابہ کی طرف خاص طور پر رجوع کیا جانے لگا، تو ان میں سے علی بن ابی طالب، عبداللہ بن مسعود اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اجمعین کو اللہ تعالیٰ نے اس میں خاص درک اور خاص شہرت اور خاص مقام عطا فرمایا. تفاسیر کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ آیاتوں کے تفسیر میں ان کے حوالے سے ہمیں زیادہ باتیں ملتی ہیں. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا مختصر سا تعارف یہ ہے کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں، فاطمہ رضی اللہ عنہ کے شوہر، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے کم و بیش 10 سال پہلے آپ کی ولادت ہوئی. جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت سے سرفراز کیا گیا تو آپ کی عمر 10 سال کی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ کے بعد آپ کے رشتہ داروں میں پہل کر کے اسلام قبول کرنے والوں میں علی بن ابی طالب ہیں رضی اللہ عنہ. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوات میں رہا کرتے تھے، اور آپ صاحب اللواء، یعنی جو مسلمانوں کا جھنڈا ہوتا اس کو اٹھانے والوں میں سر فہرست علی بن ابی طالب ہوتے رضی اللہ عنہ. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر غزوہ میں شریک تھے سوائے غزوہ تبوک کے. غزوہ تبوک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مدینہ میں ہی رہنے دیا تاکہ اہل و عیال کی نگرانی کر سکیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا، اما ترضى ان تكون مني بمنزله هارون من موسى الا انه لا نبي بعدي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی بن ابی طالب سے کہا تھا رضی اللہ عنہ، کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو کہ تمہارا مقام ایسا ہی ہے جیسا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی نیابت میں چھوڑ کر کے گئے تھے؟ ہاں، اتنی سی بات ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، لیکن آپ کا اعتبار ایسا ہی ہوگا. جس طرح سے موسیٰ علیہ السلام نے ہارون کو نائب بنا کر کے گئے، تم کو میں اپنا نائب بنا رہا ہوں. اس نیابت میں نبوت والی بات نہ تھی، یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے. اس طرح سے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے جو فضائل ہمیں صحیح احادیث سے ملتے ہیں، وہ سب سے زیادہ فضائل علی بن ابی طالب ہی کے ملتے ہیں رضی اللہ عنہ. لیکن زمانے نے ایسی رفتار لی سبحان اللہ کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی شخصیت کو رکھ کر کے عام جو مسلمان تھے، اہل السنہ والجماعہ، صحابہ اور صحابہ کے راستے پر چلنے والے جو لوگ تھے، ان کے علاوہ کے لوگوں میں دو طرح کے نظریات سامنے آنے لگے. دو طرح کی جماعتیں سامنے آئیں، صحابہ اور صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے لوگوں کو چھوڑ کر کے. ان میں سے ایک جماعت وہ تھی جن کو ہم النواصب کہتے ہیں. انہوں نے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی دشمنی کا بیڑا اٹھایا اور علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے حق میں ایسی غلط افواہیں عام کی، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے متعلق تان و تشنی، سب و شتم، گالی گلوچ پہ اتر آئے، لان تان کرنے لگے،
और दूसरी जमात वो थी जो शिया की जमात थी, जो ज़ाहिर में तो अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हुम की फ़ज़ाइल में गुलू से काम ली, लेकिन कुछ ऐसी बातें और ऐसे हरकात उनसे सादिर हो गए थे जो हकीकत में मसालिब में शुमार किए जाएंगे, मनाकिब में शुमार नहीं किए जाएंगे। इसी तरह से अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु शुजात में, ज़कावत में, इल्म और इस तरह की खूबियों में आप बहुत ज़्यादा, अल्लाह ताला ने आपको शोहरत अता फ़रमाई थी। अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु का मकाम कुछ ऐसा था कि किसी ख़ास मुश्किल में उमर जैसे इंसान सामना करते और कोई ख़ास मुश्किल आ जाती किसी मामले में, तो अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु को तलाश करते, और उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु जब किसी मामले में देखते कि अली उसमें बतौर शरीक नहीं हैं, तो फिर उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु भी उससे अपने दामन को साफ़ रखते। अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु की यह क़दर थी उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु के। हाँ, रहा मामला तफसीर के बाब में, अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह ने ख़ास मकाम अता किया था, हत्ता कि अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु कहा करते थे कि सलूनी सलूनी अन किताबिल्लाह, कि अल्लाह की किताब से मुतालिक मुझसे सवाल करो। फवल्लाही मा मिन आयतिन इल्ला व अना अअलमु अनुज़िलत बिलैलिन औ नहारिन। अल्लाह की किताब से मुतालिक मुझे जो भी पूछना है पूछ लो, अल्लाह की कसम मैं जानता हूँ इस बात को कि कौन सी आयत रात में नाजिल हुई, कौन सी आयत दिन में। ये बताना चाह रहे हैं कि मैं उस हद तक बारीकी का इल्म रखता हूँ, उतनी बारीकी का मुझे इल्म है कि कौन सी आयत रात में और कौन सी आयत दिन में, किस आयत का क्या मफहूम क्या माना। ये अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु से मुतालिक बात है। अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु का तफसीर से मुतालिक इतना इतकान और इतनी पुख्तगी थी कि खुद अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा था कि इज़ा जाअना सब्त अन अलीन लम नादिल बिह। जब किसी आयत करीमा की तफसीर से मुतालिक कोई ठोस बात जब अली के नाम पर हमारे पास आ जाती, तो फिर हम उससे इनहराफ ना करते, उससे हम रुगर्दानी ना करते, और हम उस कौल को छोड़ करके दूसरा कौल ना लेते। ये अमूमी बात है। तो तफसीर में अल्लाह ताला ने आपको ख़ास दर्क अता किया था अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में। ये भी बात आती है कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने अली बिन अबी तालिब से काफ़ी हद तक तफसीरी मालूमात भी ली। तो अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु तफसीर से मुतालिक बहुत दर्क रखते थे, इसीलिए हम देखते हैं कि तफासिर में तफसीर इब्न कसीर लेने या असल जो तफसीर है तफसीर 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 इब्न जरीर अत-तबरी, ये सब पुरानी और अजीम तफासिर हैं। इन सब में किसी आयत के ज़िमन में अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के हवाले बकसरत देखने को मिलते हैं। बहरहाल अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु को उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब खिलाफत के लिए 6 लोगों का इंतखाब किया, तो उसमें से अली बिन अबी तालिब का भी नाम था रज़ी अल्लाह अन्हु। अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु की शिरकत के बावजूद लोगों ने उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु को तरजीह दी। उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा बने आपके हाथ पर, आपने भी बैत की, अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी बैत की। उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद कर दिए जाने के बाद अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के खलीफा बने, और फिर 40 हिजरी में माह रमज़ान की 17 तारीख को आपको शहीद कर दिया गया रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा। जारी रखो ना, ठीक है। मुफस्सिरीन से मुतालिक जो दूसरी शख्सियत है सहाबा में से, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु, आपका नाम अब्दुल्ला इब्न मसूद इब्न गाफिल अल-हुदली है। आपकी जो वालिदा थी वो उम्मे अब्द के नाम से जानी जाती थी। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु के जो वालिद थे वो ज़माने जाहिलियत ही में फ़ौत कर चुके थे, अलबत्ता इनकी जो वालिदा थी उन्होंने इस्लाम कबूल किया और वो भी मुसलमान थी। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु साबिकीन अव्वलीन में से हैं, और दो दो मरतबा आपने हिजरत की है। आपने बदर में भी शिरकत की और उसके बाद के सारे गज़वात में शिरकत की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 70 से ज़ायद सूरतों को बराह रास्त सुन करके उन्होंने याद किया। मुसनद अहमद की एक रिवायत है, मिक़दाम इब्न मादी करब रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनसे सूरतुन्नमल सीखना चाहा, तो
तो अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह उन्होंने कहा, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 70 के करीब सूरतें बराह रास्त ज़ुबानी मैंने आपके आपकी ज़ुबानी मैंने सुनी हैं, उनमें सूरतुन नमल नहीं है, तो लिहाजा वो सूरह मैं आपको नहीं सिखा पाऊँगा, ये सूरह आप फ़लाँ और फ़लाँ से जाके सीख लें। तो इस तरह से इनकी ये फजीलत है कि अल्लाह के रसूल से अलैहिस्सलाम थुलुस दो थुलुस सूरतें अल्लाह के रसूल की ज़ुबानी आपने सुन करके याद की हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में इब्तिदाए ज़माने ही में ये बात कह दी थी कि इन्नका लगुलामुन मुअल्लम, कि तुम एक ऐसे लड़के हो, ऐसे ग़ुलाम हो, ऐसे बंदे हो कि जिन्हें सिखाया जाए तो वो सीख लेते हैं, सीखने का मादा है, साहिब इल्म है, जो सिखा दिया जाता है वो सीख लेते हैं। भरी जवानी में उन्होंने इस्लाम कबूल किया था, तो अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी वक्त में उनके हक़ में ये बात कह दी थी। अब देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम लेकर के कहा था कि जिसे बेहतरीन अंदाज़ में कुरान पढ़ना हो तो फिर वो अब्दुल्ला बिन मसूद से कुरान पढ़े। आप अलैहिस्सलाम ने अब्दुल्ला बिन मसूद जैसा कुरान पढ़ने के लिए कहा कि अब्दुल्ला बिन मसूद जैसे कुरान पढ़ते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु, उनकी तरह कुरान पढ़ा जाए। ये सूरह इब्न माजा की हदीस है। सही बुखारी की एक हदीस है कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सही बुखारी की एक हदीस है जिसमें अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम के जो दीगर सहाबा हैं उन्हीं भी इस बात का इल्म है कि अल्लाह के फजल व करम से मैं अल्लाह की किताब के बारे में सबसे ज़्यादा जानने वाला हूँ। ये दावा किया था अब्दुल्ला बिन मसूद ने, ये मामूली दावा नहीं है, कहा था कि अन्नी मिन आलमिहिम बि किताबिल्लाह, सहाबा में से फ़िलहाल जितने सहाबा जिंदा हैं इनमें सबसे ज़्यादा अल्लाह की किताब का इल्म अल्लाह ने मुझे अता किया है। और उन्होंने कहा था कि वल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा गैरुह मा उन्ज़िला सूरतु मिन किताबिल्लाह इल्ला व अना अअलमु अयना नज़लत वला उन्ज़िलत आयतु मिन किताबिल्लाह इल्ला व अना अअलमु फ़ीमन उन्ज़िलत। कहा कि अल्लाह की कसम मैं जानता हूँ कि कौन सी आयत कहाँ नाजिल हुई, कौन सी आयत किसके बारे में नाजिल हुई, सब चीज़ें मुझे अच्छी तरह मालूम है। हत्ता कि यहाँ तक उन्होंने कहा था कि अगर मुझे मालूम हो कि किसी बंदे के पास अल्लाह की किताब के बारे में वो इल्म है जो मेरे पास नहीं है और वहाँ तक ऊँट पहुँच सकता है तो मैं वहाँ तक पहुँच करके उसे वो इल्म लूँगा। कहना ये चाहते थे कि ऐसा कोई बंदा नहीं है जिसके पास इस तरह का कोई इल्म हो। तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह सुबहानहू व तआला ने किताब सुन्नत का एक अजीम इल्म अता किया था और तफसीर के बारे में अल्लाह ताला ने आपको एक ख़ास शोहरत, ख़ास मकाम और ख़ास मंजिलत अल्लाह ने आपको अता की थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये उमूमी तौर पर रहा करते थे, बहुत ज़्यादा साथ रहा करते थे। ये अल्लाह के रसूल के ख़ास खादिम थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपके जूते, आप अलैहिस्सलाम का विसादा, आपका तकिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लोटा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसवाक, यही लेकर के पीछे पीछे घूमा करते थे। तो अल्लाह के रसूल के साथ इनका उठना बैठना, इनके साथ रहना सहना इतना ज़्यादा था, इतना ज़्यादा था। और आप अलैहिस्सलाम के घर में इनका और इनकी वालिदा का आना जाना इतना ज़्यादा था कि सही बुखारी की हदीस से अबू मूसा अशआरी रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि जब 7 हिजरी को हम यमन से मदीने को आए तो हमने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, आप सल्लम के घराने में अब्दुल्ला बिन मसूद और उनकी माँ का आना जाना इतना ज़्यादा था, हम समझते थे कि ये भी शायद अहले बैत में से होंगे बकसरत आने जाने की वजह से। बहरहाल अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु अल्लाह के रसूल के साथ बहुत ज़्यादा रहा करते थे, ख़ास लगे रहते थे। इसी वजह से हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने इतनी बड़ी बात की थी जो सही बुखारी की हदीस है कि मेरे नज़दीक ऐसा कोई बंदा नहीं है जो चलने फिरने में, उठने बैठने में, कपड़े पहनने में, रहने सहने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा कोई करीब हैं तो अब्दुल्ला बिन मसूद हैं रज़ी अल्लाह अन्हु, वो ख़ास सोहबत की वजह से। तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु की यही क़ुर्बत और आप अलैहिस्सलाम के साथ लगे रहना और हमेशा आपसे चिमट के रहना, इसकी वजह से तफसीर में अल्लाह ने आपको ख़ास मकाम अता फरमाया। एक तीसरे सहाबी अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु के अलावा अब्दुल्ला बिन अब्बास भी हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा। तो ये दूसरे सहाबी थे अब्दुल्ला बिन मसूद जिनसे मुतालिक ये बातें आपके सामने लाई गई। उसके बाद उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु को कोफा भेज दिया था ताकि वहाँ के लोगों को दीन सिखाएँ और उन्हें दीनी मालूमात से मुतालिक वाकिफ़ करवाएँ। फिर अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु को गवर्नर बनाया गया था वहाँ का। अलबत्ता उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु का जब दौर आया तो उन्होंने अब्दुल्ला बिन मसूद को कूफा से वापस बुला लिया और मदीने में रहने को कहा
और मदीने ही में अब्दुल्ला बिन मसूद का रज़ी अल्लाह अन्हु इंतकाल हो गया, जिनकी कमोबे 70 से ज़ायद उम्र थी। तीसरे सहाबी अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा तफसीर से मुतालिक अल्लाह ने आपको भी ख़ास मकाम अता किया है, और बल्कि सबसे ज़्यादा शोहरत आप ही को मिली है, और सबसे बड़ा मकाम और सबसे ज़्यादा नाम आप ही का तफसीर के मैदान में आता है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई हैं, और आप अलैहि सल्लतु वस्सलाम जब मक्के से मदीने की तरफ आपने हिजरत की तो हिजरत से कमोबेश 3 साल पहले आपकी विलादत हुई। जब अल्लाह के रसूल का इंतकाल हुआ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उस वक्त आपकी उम्र लगभग 13 साल के आसपास थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये चिमटे हुए थे। जब मक्का फ़तह हुआ तो मक्का फ़तह होने तक ये मक्के ही में थे। मक्का फ़तह होने के बाद फिर ये मदीने को आए और अल्लाह के रसूल के पास रहा करते थे। आप अलैहिस्सलाम के सगे चचा अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, उनकी जो अहलिया थी उम्मुल फ़ज़ल, जो अब्दुल्ला बिन अब्बास की वालिदा थी, वो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की चाची थी, साथ में आप अलैहिस्सलाम की वो रिश्ते में साली भी थी। इसलिए कि उम्मुल फ़ज़ल की एक सगी बहन थी जिनका नाम था मैमूना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी शादी की। इस तरह से अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा आप अलैहिस्सलाम के चचेरे भाई भी होते हैं, साथ में आप अलैहिस्सलाम रिश्ते में आपके खालू भी होते हैं। इस एतबार से कि मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा आपकी ज़ौजियत में थी, तो ये अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा की खाला थी, तो खाला के घर में आकर के रहा करते थे। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा का ये मामला था। अब ज़रा अंदाज़ा लगाइए आप कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से बुखारी की हदीस है, छोटे से बच्चे थे, अल्लाह के रसूल के घर गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खाला के घर, तो आप अलैहिस्सलाम ने एक चादर बिछाए हुए थे सोने के लिए, उसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह से सोए हुए हैं, साथ में उनकी अहलिया मैमूना भी सोई हुई हैं, और उस चादर का जो बचा हुआ नीचे का हिस्सा है पैरों के पास, वहाँ पर अब्दुल्ला बिन अब्बास इस तरह से सोए हुए थे जैसा कि सही बुखारी की हदीस है। रात में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, 10 साल के बच्चे थे वो कमोबेश, 10-11 साल के। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में उठे, उठने के बाद आप अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ देखा और उंगली से इशारा किया, और सूरह आले इमरान की आपने आखिरी आयतों की तिलावत फरमाई, इन्ना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ी वाख्तिलाफ़िल लैली वन नहार। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजत के लिए गए अपनी ज़रूरियात से फ़ारिग होने के लिए, और अपनी हाजत पूरी करके आ करके आपने देखा तो क्या देखा आपने कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा जो एक लोटा वहाँ पर मुअल्लक़ था, लटका हुआ था, उसको निकाला और पानी लेकर के तैयार खड़े हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा और देखा कि बहुत खुश हुए कि इस बच्चे की फ़िक्र देखो, बच्चे ने कैसे अंदाज़ा लगाया कि मैं बग़ैर वज़ू के नहीं रहता हूँ। अल्लाह के रसूल जब भी अपनी ज़रूरत के लिए जाते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते तो फ़ौरन वज़ू कर लेते, तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रात में पीछे उठ के चले गए थे। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़रूरियात से फ़ारिग होकर के आए, आपने पानी ला करके रखा, तो आप अलैहिस्सलाम उनकी फ़िक्र, उनकी बसीरत, उनकी दूरंदेशी और उनके इस इदराक को देकर के कहा, अल्लाहुम्मा फ़क्किह का फ़ी दीन, कि अल्लाह तुम्हें, अल्लाह ताला तुम्हें दीन की फ़िक्र अता फ़रमाए। अल्लाहुम्मा अल्लिम का तअवील, कि अल्लाहुम्मा अल्लिम हो तअवील, कि अल्लाह ताला इस बच्चे को कुरान मजीद की तफसीर का इल्म अता फ़रमाए। अल्लाह के रसूल की ये दुआ कबूल हुई और आप अलैहिस्सलाम के चचेरे भाई अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा इतना मकाम हासिल किया तफसीर के मैदान में कि उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु उनकी उम्र में और अब्दुल्ला बिन अब्बास की उम्र में काफ़ी फ़र्क है, कई साल के बड़े हैं उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु उम्र में बड़े, और ख़लीफ़ा हैं आप, दुनिया देखे हुए इंसान, पूरा अरब आपको जानता है, और अब्दुल्ला बिन अब्बास एक छोटे से बच्चे। लेकिन अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा को उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु बारहा बुलाते और बुला कर के अपने करीब बिठाते और दीन के मसले से मुतालिक तफसीरी मालूमात लिया करते थे। बाज़ लोगों ने एतराज़ किया कि आप हमारे बच्चों को ऐसा करीब कभी नहीं करते, सिर्फ अब्दुल्ला बिन अब्बास को आप करीब करते हैं। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि इस बच्चे में जो बात है आप जब देख लेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि बच्चा किस तरह का है। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि ज़ाकुम फ़तल कहूल लहू लिसानुन सऊल वक़ल्बुन अकूल, ये उमर बिन ख़त्ताब ने कहा था रज़ी अल्लाह अन्हु, एक ऐसा बच्चा है जो है तो देखने में नौजवान है, कम उम्र बच्चा है, लेकिन ये एक ऐसा नौजवान है जिसके अंदर कहूल वाली चीज़ है, यानी एक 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 सुलझा हुआ जो शख्स होता है, रुश्द की उम्र को पहुंचा हुआ जो इंसान होता है,
उस तरह का मिजाज इस बच्चे के अंदर मौजूद है। और ये बच्चा ऐसा है जिसे सवाल किया जाएगा, जिसे पूछा जाएगा, इसकी ऐसी जुबान है कि जिसे जिसे इल्म ही इल्म टपकता है। इसे सवाल किया जाना चाहिए, इसे पूछा जाना चाहिए। और फिर ये भी बात है कि अल्लाह ताला ने इसको साहिब अक्ल बनाया है। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक मरतबा ऐसा किया कि कुछ लोगों को जमा किया जिन्होंने एतराज़ किया था, और अब्दुल्ला बिन अब्बास को भी बुलाया, सबको एक साथ बिठाया उन्होंने। उसके बाद उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने उन लोगों से कहा कि इदा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह व रअयता अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु काना तव्वाबा। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह उन्होंने कहा कि ठीक है, आप बतलाइए कि इस सूरत में अल्लाह सुभान व तआला क्या मकसूद है, अल्लाह को क्या मकसूद है, क्या मतलूब है, क्या इस आयत करीमा में क्या बतलाना चाहता है। तो लोगों ने कहा कि इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ये बतलाता है कि इदा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह, जब भी अल्लाह ताला हमें फतह देगा तो हमें अल्लाह की तस्बीह बयान करनी पड़ेगी। तो इसके बाद उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह उन्होंने अब्दुल्ला बिन अब्बास से पूछा, क्या ये बात सही है? अब्दुल्ला बिन अब्बास ने कहा कि नहीं। कहा कि फिर क्या बात सही है? अब्दुल्ला बिन अब्बास ने कहा रज़ी अल्लाह अन्हुमा कि इस आयत करीमा में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की वफ़ात की खबर दी जा रही है। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह उन्होंने कहा कि हमने भी यही सुना है, यही जाना है। तब जाकर के उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने इस बच्चे को तफसीर से मुतालिक ख़ास इल्म अता किया है। अब्दुल्ला बिन मसूद का नाम अभी हमने सुना, उनकी ज़िंदगी मालूम की। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह उन्हों के हक़ में अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह उन्होंने कहा था कि हमको जितनी उम्र मिली है, अगर इस बच्चे को वो उम्र मिली होती और इतनी उम्र में जो इल्म मिला होता, फिर इस बच्चे के टक्कर का कोई बच्चा ना होता, कोई इसकी इसका मसील ना होता। ये उस वक्त कहा था अब्दुल्ला बिन मसूद ने रज़ी अल्लाह अन्हु, जब अब्दुल्ला बिन अब्बास की उम्र छोटी थी। लेकिन अल्लाह ताला ने अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा को काफ़ी लंबी उम्र अता की, 70 साल से ज़ायद उम्र आपने पाकर के आपने वफ़ात पाई। तो अल्लाह ताला ने बहुत दर्क अता किया था आपको तफसीर के मैदान में, हत्ता कि उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से कोई सवाल करने के लिए आता तफसीर से मुतालिक, तो उससे कहते कि इब्न अब्बास के पास जाओ और उनसे जा कर के पूछो। अब्दुल्ला बिन उमर से कोई पूछता तो अब्दुल्ला बिन उमर कहता कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते कि तफसीर से मुतालिक कुछ मालूम करना हो तो अब्दुल्ला बिन अब्बास से जाकर के पूछो, इसलिए कि आप अलैहिस्सलाम के सहाबा में अब अब्दुल्ला बिन अब्बास के अलावा और कोई ऐसे नहीं रह गए हैं जिनसे पूछा जाएगा। सुभान अल्लाह, इतनी बड़ी गवाही। तो ये थे अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा, जिनसे काफ़ी तलामीज़ा पढ़े, काफ़ी तलामीज़ा इल्म हासिल की। उनमें से अता बिन अबी रबाह, इमाम मुजाहिद रहमहुल्लाह, इमाम क़तादा इब्न दियामा सदूसी रहमहुल्लाह, इन सब उलमा ने आप ही से कुरान का दर्स लिया है। एक साहिब हैं अबू वाइल शकीक इब्न सलामा, ये मुखज़रम हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बाहयात थे, छोटी उम्र के थे, लेकिन आपसे बहैसियत मुसलमान होने के मुलाकात नहीं कर सके। अबू वाइल रहमहुल्लाह कहते हैं कि हमारी बस्ती में खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु का एक काफ़िला आया था और सब पर वो हमला करना चाहते थे और मुझे पकड़ना भी चाहते थे, मैं बच करके निकल गया और अल्लाह ने बाद में मुझे इस्लाम दिया। अबू वाइल शकीक इब्न सलमा रहमहुल्लाह कहते हैं कि 35 हिजरी को उस्मान बिन अफान रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में हज का मौका था, हज के मौसम में अरफात के मैदान में अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने खुतबा इरशाद फरमाया, सूरत नूर की तिलावत की, उसकी तफसीरी बातें बतलाईं। कहा कि मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी ऐसी बातें नहीं सुनी, अल्लाह की कसम अगर ये बातें फारस के लोग सुन लेते, ईरान के लोग सुन लेते, रूम के लोग सुन लेते, तो वो झट से इस्लाम कबूल कर लेते। ऐसा खिताब करने वाला और ऐसी तफसीरी मालूमात देने वाला मैंने अपनी ज़िंदगी में किसी को नहीं देखा। ये सब गवाही हैं अहले इल्म की, सहाबा की, मुखज़रमीन की, ताबईन की, जिन्होंने आपसे मुतालिक ये सब बातें कही हैं। बहरहाल अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में आप बसरा ही में थे और बसरा का आपको गवर्नर भी बनाया गया था अली बिन अबी तालिब के दौर में रज़ी अल्लाह अन्हु। जब अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद कर दिया गया तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बसरा से निकले, आप हिजाज आए, मक्के में क़याम फरमाया, फिर मक्के से निकल करके वो ताइफ़ गए और ताइफ ही में आपका इंतकाल हुआ। जब आपका इंतकाल हुआ, आपको कब्र में रखने से पहले सईद बिन मुसैब रहमहुल्लाह किबार ताबईन में से वो आपकी कब्र में उतरे हुए थे और अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा का जनाजा बाजू में रखा हुआ था
اور لوگوں کو قریب بلا کر کے سعید بن مسیب نے کہا رحمہ اللہ کہ سنو، اللہ کے رسول کی حدیث ہے علیہ الصلاۃ والسلام کہ قیامت کے قریب علم کو اٹھا لیا جاتا ہے، علم کو اٹھا لیا نہیں جاتا ہے بلکہ علماء کو اٹھا لیا جاتا ہے. اس کی زندہ مثال ہیں عبداللہ بن عباس کو دیکھیے، اب آج آپ کا انتقال ہو چکا ہے، یہ علم کو اٹھا لیا جا رہا ہے. یہ بات انہوں نے کہی، پھر اس کے بعد آپ کو دفن کیا گیا. یہ عبداللہ بن عباس تھے رضی اللہ عنہما. تابعین میں سے جن لوگوں نے خاص شہرت حاصل کی ان کو تین حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ایک اہل مکہ ہیں جن کے اتباع جو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے اتباعین میں سے ہیں، امام مجاہد، عکرمہ اور عطا بن ابی رباح. دوسرا مدرسہ ہے اہل مدینہ کا جو عبی بن کعب رضی اللہ عنہما کے شاگرد ہیں، زید بن اسلم ہیں، ابو العالیہ ہیں، محمد بن کعب القرظی ہیں. اور تیسرا مدرسہ ہے اہل کوفہ کا جو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے تلامذہ ہیں، قتادہ ہیں، ابن دعامہ السدوسی، علقمہ بن ابی وقاص ہے، علقمہ بن وقاص اور امام شعبی ہیں رحمہم اللہ اجمعین. ان میں سے ایک ہیں امام مجاہد جنہوں نے بہت زیادہ شہرت حاصل کی. امام مجاہد، مجاہد ابن جبر المکی، یہ صائب ابن ابی صائب کے غلام تھے جو 21 ہجری کا سن ولادت تھے، 104 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے انہوں نے تفسیر لی، بلکہ ان کا کہنا ہے کہ میں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس تین مرتبہ سورۃ الفاتحہ سے لے کر کے سورۃ الناس تک مکمل قرآن پڑھا، اور ہر آیت کے پاس آپ کو رکاتا، اس کی پوری تفسیری معلومات لیتا. تو امام مجاہد رحمہ اللہ نے قرآن مجید کو سورۃ الفاتحہ سے آغاز تا اختتام تین مرتبہ پورا قرآن مجید ایک ایک آیت کو پڑھنا، وہاں پر رکانا، اس کی تفسیری معلومات کو لینا، پھر دوسری آیت کریمہ کو پڑھنا. یہ امام مجاہد رحمہ اللہ نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے تین مرتبہ اس طرح سے پڑھا ہے. ایک عظیم عالم دین سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اذا جاءک التفسیر عن مجاہد فحسبک بہ، کہ اگر آپ کے پاس امام مجاہد رحمہ اللہ کے نام پر تفسیر آ جائے اور وہ صحیح سنہ سے ثابت ہو تو پھر یہ آپ کے لیے کافی ہے. یہی بات حق ہے اور یہی بات درست ہے اور یہی بات صحیح ہے. اسی لیے امام شافعی، امام بخاری رحمہم اللہ اتنے عظیم اور جلیل القدر علماء ہیں. ہم ان کو دیکھتے ہیں کہ امام شافعی اور امام بخاری رحمہ اللہ وغیرہ تفسیر سے متعلق کوئی بات نقل کرنا ہو تو امام مجاہد رحمہ اللہ کے حوالے سے زیادہ معلومات نقل کرتے ہیں، زیادہ حوالے انہی کے دیتے ہیں. یہ ان پر اعتماد کی دلیل ہے. امام بخاری رحمہ اللہ کے صحیح بخاری دیکھ لیجیے، تفسیر سے متعلق خاص اہمیت آپ نے امام مجاہد ہی کو دے رکھی ہے رحمہ اللہ. امام ذہبی رحمہ اللہ جب امام مجاہد رحمہ اللہ کی زندگی کو لکھا تو آخر میں لکھا کہ اجمعت الامۃ علی امامت مجاہد، کہ پوری امت مسلمہ امام مجاہد رحمہ اللہ کی امامت پر متفق ہے. والاحتجاج بھی، اور آپ سے استدلال اور آپ کی باتوں کو بطور دلیل کے پیش کرنے سے متعلق بھی امت مسلمہ متفق نظر آتی ہے. بہرحال مکہ ہی میں حالت سجدہ میں، سجدہ کی حالت میں 104 ہجری میں آپ کا انتقال ہو گیا، جبکہ آپ کی عمر 80+3 سال کی تھی رحمہ اللہ. ایک دوسرے عظیم مفسر ہیں امام قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ. قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ پیدائشی طور پر نابینا تھے، بینائی سے محروم تھے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑا غضب کا حافظ آپ کو عطا کیا تھا. 61 ہجری میں آپ پیدا ہوئے اور دینی علم کے حصول کے سلسلے میں بہت سنجیدہ واقع ہوئے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنا غضب کا آپ کو حافظہ عطا کیا تھا کہ امام قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ما قلت لمحدث قط اعد لی، کہ میں نے آج تک کسی استاد سے، کسی محدث سے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ دوبارہ مجھے بات پیش کیجیے جو آپ نے کی تھی. ایک مرتبہ کہہ دیتے تو اسی پر سن لیتے اور پوری بات یوں ہی یادداشت میں کے آ جاتی. کبھی کسی سے نہیں کہا کہ دوبارہ مجھے بتلائیے جو آپ نے کہا ہے. سبحان اللہ. اسی لیے قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وما سمعت اذنای شیئا قط الا وعاه قلبی، میرے دونوں کانوں نے جو سنا اور اسے میرے سینے نے، میرے دل نے اسے محفوظ کر لیا. یہ ان کی حالت تھی. اسی لیے امام احمد رحمہ اللہ جب ان کی زندگی کو پیش کیا تو ان کے علم
اور ان کے فقہ اور ان کی معرفت سے متعلق امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے بڑی تعریفی کلمات کہے ہیں۔ امام قتادہ بن دعامہ سدوسی رحمہ اللہ بصرہ میں رہا کرتے تھے، بہت کم ہی ایسے لوگ تھے، ایسے علماء تھے گنے چنے جو امام قتادہ بن دعامہ سدوسی رحمہ اللہ سے بھی زیادہ بڑا مقام رکھتے تھے۔ البتہ ایسے کچھ لوگ تھے جو آپ کے ہم پلہ ضرور تھے، لیکن ان کا مقام آپ سے بھی زیادہ ہو ایسے علماء تو بہت کم تھے۔ تو بہرحال قتادہ ابن دعامہ سدوسی رحمہ اللہ کا حافظہ بڑا مضبوط تھا، اور تفسیر کے باب میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ وغیرہ نے ان کی روایات کو زیادہ ترجیح دی ہے اور ان سے استدلال کیا ہے۔ بہرحال کوفہ اور بصرہ کے درمیان ایک علاقہ ہے جس کا نام تھا واسط، اصل میں اس درمیان کی وجہ سے اس کا نام واسط پڑا۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے وہیں کے لوگوں نے سوال کیا تھا کہ عقیدہ جو درست عقیدہ ہے اس کو بتلایا جائے، تو آپ نے جب ان کے نام پر جواب لکھا تو اس عقیدے کو اس علاقے کے نام سے ہی مشہور کر دیا گیا، جسے ہم العقیدۃ الواسطیہ کہتے ہیں۔ تو اس علاقے واسط میں امام قتادہ بن دعامہ سدوسی رحمہ اللہ کا کم و بیش 117 ہجری میں یا 116 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا، اور آپ کی عمر 56 سال کی آپ کی عمر تھی۔ یہ عظیم علماء ہیں تابعین میں سے جن کی تفسیر کے میدان میں زیادہ خدمات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنت میں ہمارا ٹھکانہ انہی کے ساتھ کر دے۔ آنے والی نشست میں اس کے علاوہ دیگر موضوعات بھی آپ کے سامنے رکھی جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔